Hello, my dear students. Welcome in another video lecture of our entomology paper. In this video lecture, we are going to learn about the order Hemiptera. Now, what is mean by Hemiptera? Hemi means half, pteron means wings. So, यहाँ पे half wings क्यों बोला गया है वो मैं explain करूँगी when we will proceed on. So, hemipteran insects are adapted for the drawing sap, या फिर हम बोल सकते हैं कि they are mostly sap suckers or blood suckers. So they are kind of parasite, और हम बोल सकते हैं कि या तो plant parasites are there or animal parasitic insects are included in this order Hemiptera. And majority of them are sap suckers, but some of them are predators or ectoparasites. As they suck the sap, that's why they are acting as, or they are counted as the pest for various economic crops, and they just suck the sap and cause a damage to the plant. As some acts as a vector for the variety of pathogens causing diseases into the plants and animals, because they are sucking the sap and blood etc. So most of them acts as a pathogens too. Sorry, acts as a vector for the pathogen too. They are primarily terrestrial, but some of them are modified or adapted for secondary to the aquatic or semi-aquatic life. Now, when we are talking about the general characteristics, so I will just come here. Okay, so when we are talking about the general characteristics of these Hemiptera insects, so first we will talk about the head region. So head is mostly prognathous. It might be porect or it could be deflexed. जब हम हेटरोप्टेरा की बात करें तो वो पोरेक्ट होंगे, और होमोप्टेरा की बात करें तो डिफ्लेक्स होंगे. सो ऑन द बेसिस ऑफ देयर विंग्स, सो दे हैव टू पेयर्स विंग्स. ऑब्वियसली नो डाउट ईच एंड एवरी इंसेक्ट हैव विंग्स इन पेयर. सो फोर विंग्स इन केस ऑफ सर्टेन इंसेक्ट्स रिलेटिंग और बिलोंगिंग टू द हेमिप्टेरा आर हैविंग मॉडिफिकेशन. So their four wings are modified into elytra. Such insects or of Hemiptera order are included into the Homoptera suborder, and some of them are having hemi elytra or type of modification of their four wing. So such insects are called as Heteroptera. So on the basis of this wing modification, there are two type of suborders, Homoptera and Heteroptera. So in Homopteran insects, mouth is porect, मतलब वो forwardly directed होगा, और ऐसे proboscis type structure वहाँ पे फॉर्म होगा. When we are talking about deflexed, तो वहाँ पे जो proboscis होगा तो वहाँ पे head का जो पोर्शन है उसके बीच में हेड बैकवर्डली डायरेक्टेड होगा, तो वहाँ अंदर प्रोबोसिस सेफली प्रोटेक्टेड हो सके, इसलिए वहाँ पे एक बैकवर्ड डायरेक्शन टाइप ऑफ फॉर्मेशन होगा. नाउ व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द अपेंडेजेस ऑफ हेड रीजन, तो एंटीनेज विल बी देयर. एंटीनेज मोस्टली विल बी 4 to 5 सेगमेंटेड फिलीफॉर्म टाइप ऑफ एंटीनेज, बट इन सर्टेन केसेस इट कुड बी 10 सेगमेंटेड, इन सर्टेन केसेस इट कुड बी 25 सेगमेंटेड, एंड इन सर्टेन केसेस इट कुड बी वेस्टिजियल ऑल्सो. मतलब वो दे विल बी ऑफ नो यूज. व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द आईज, so in case of the eyes are well developed, but in certain cases, or when we are talking about the ectoparasites, so they will lack eyes. Eyes will be absent in them. Oscilli will be 2 in Heteroptera, and in case of Homoptera or Simicidae it will be absent, or in case of Simicidae it will be absent, and in case of Cycadidae
family, it could be 3 in number. In case of aphids, supplementary eye is also developed, which is called as ocular tubercles. Which is called as ocular. I'll come to the next scene. Okay, so here I'll write. It could be called as ocular tubercles. Okay, so this is the supplementary eye in case of aphids. When we are talking about the mouth parts, so mouth parts are piercing and sucking type of mouth parts, as they are sap suckers and blood suckers. So they have piercing and sucking type of mouth parts. When we are talking about the thorax region, so prothorax is large and free, and mesothorax and metathorax are dissimilar. एंड जब बात कर रहे हैं हम थोरैक्स रीजन की, तो देर आर टू टाइप ऑफ अपेंडेजेस, लेग्स एंड विंग्स आर देर. व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द लेग्स, लेग्स आर वेल डेवलप्ड, हाइंड लेग्स आर लॉन्ग, दे आर मॉडिफाइड एज साल्टाटोरियल, फोसोरियल और नेटाटोरियल. अभी साल्टाटोरियल क्या होगा? फॉर जंपिंग. साल्टाटोरियल लेग्स आर फॉर जंपिंग मॉडिफिकेशन, एंड फोसोरियल आर फॉर डिगिंग, यानी खुदाई के लिए. एंड नेटाटोरियल, सो दिस इज द न्यू वन, नेटाटोरियल अडेप्टेशन इज फॉर स्विमिंग पर्पस. एंड व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द विंग्स, तो अभी मैंने बताया कि ऑन द बेसिस ऑफ विंग फॉर्मेशन देर आर टू टाइप ऑफ सब ऑर्डर्स आर देर, होमोप्टेरा एंड हेटरोप्टेरा. सो हेटरोप्टेरन की बात करें तो हेटरोप्टेरा आर हैविंग विंग्स, फोर विंग्स मॉडिफाइड इंटू हेमी इलाइट्रा, यानी उनका विंग्स का जो हाफ रीजन हो, फॉर एग्जाम्पल आई एम टॉकिंग अबाउट दैट कि दिस इज द फोर विंग, तो यहाँ पे जो हाफ पोर्शन हो दैट विल बी कम्प्लीटली स्क्लेरेटाइज, यानी हाफ फोर विंग कम्प्लीटली स्क्लेरेटाइज होगा, और लेटर फोर विंग जो होगा वो मेम्ब्रेनस होगा. एंड वेन वी आर टॉकिंग अबाउट द हाइंड विंग, सो दैट विल बी कम्प्लीटली मेम्ब्रेनस. In case of Homoptera, in case of Homopteran insects, the four wing will be completely sclerotized. यानी यहाँ पे totally sclerotization होगा four wing का, and hind wing भी membranous. So this is why this is called as hemielytra present होने की वजह से Heteroptera sub order is there, and इलाइट्रा प्रेजेंट होने की वजह से होमोप्टेरा ऑर्डर इज देयर. व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द एब्डोमिनल रीजन, तो एब्डोमिन विल बी 11 सेगमेंटेड, बट 10th एंड 11th सेगमेंटेड आर ग्रेटली रिड्यूस्ड इनटू द एन्युलाई, एंड जो रेट डिडक्शन है दैट विल बी वेरी इन डिफरेंट फैमिलीज ऑफ होमोप्टेरा. होमोप्टेरा की कुछ फैमिलीज में ये अलग अलग होगा रिडक्शन. और व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द हेटरोप्टेरा, तो फर्स्ट टू जो सेगमेंट्स होंगे, फर्स्ट टू सेगमेंट्स विल बी फ्यूज्ड, एंड लास्ट 10th एंड 11th सेगमेंट्स विल बी फ्यूज्ड. एंड सरसाई विल बी एब्सेंट. फीमेल जेनिटेलिया की बात करें तो वो वेल डेवलप्ड होगा, कंपोज्ड ऑफ 3 पेयर्स वॉल्स इन होमोप्टेरा एंड 2 पेयर्स ऑफ वॉल्स इन केस ऑफ हेटरोप्टेरा. And when we are talking about the male genitalia, the main genitalia will be consist median penis, जो कि कैविटी में प्रेजेंट होगा 9th एंड 10th सेगमेंट की, एंड 9th सेगमेंट विल बी अर क्लास्पर इन द केस ऑफ हेटरोप्टेरा. नाउ वी विल टॉक अबाउट द वन एग्जाम्पल, दैट इज एग्जाम्पल ऑफ हेमिप्टेरन इंसेक्ट, दैट विल बी अ बेड बग. सो इन केस ऑफ बेड बग, द सिस्टमैटिक पोजिशन ऑफ दिस बेड बग इज नो डाउट फाइलम आर्थ्रोपोडा, क्लास इंसेक्टा, सब क्लास टेरिगोटा, डिविजन एक्सोप्टेरिगोटा, एंड वी आर टॉकिंग अबाउट द ऑर्डर हेमिप्टेरा. सो ही इट इज नो डाउट इंक्लूडेड इन टू ऑर्डर हेमिप्टेरा. द सब ऑर्डर ऑफ दिस बेड बग इज हेटरोप्टेरा. फैमिली इज सिमीसिडी, सिमीसिडी, एंड जीनस इज सिमेक्स, एंड स्पीशीज इज हेमिप्टेरस, स्पीशीज इज हेमिप्टेरस. सो
this was the systematic position or classification of bed bug. So I have one diagram of this bed bug. So this is the head. Wait a minute. Head. This is thorax and this is abdomen. So here you can observe this is the simple insect. It is commonly called as bed bug Simix. Hemipterus is the scientific name of this insect. So, iska common name hai bed bug. Bed bugs are oval, dorsoventrally flattened. Jo hai ye ise yahan pe is wali ha diagram mein easily dekh sakte ho ki these are the dorsoventrally flattened insects. They have very short, either they will have very short hemi elytra और मतलब इतने छोटे होंगे कि दिखाई नहीं देंगे, डिमॉडिफाइड होंगे और इन केस या फिर हम बोल सकते हैं कि दे आर कम्प्लीटली एब्सेंट. यहाँ पे एज बिकॉज इट इज़ एक्टोपैरासाइट सो दे विल बी ऑसिलाई एब्सेंट होंगे. एंड अभी मैंने बताया कि सिमिसिडी जो फैमिली है उससे ये बिलोंग करता है, दैट्स वाई सिमिसिडी फैमिली में ऑसिलाई एब्सेंट होते हैं. यहाँ पे रोस्ट्रम विल बी लाई इन द वेंट्रल ग्रूव एंड दिस एक्ट्स एज अ एक्टोपैरासाइट फॉर मैमल्स एंड बर्ड्स. मैमल्स और बर्ड्स के लिए ये एक्टोपैरासाइट का काम करेंगे. या सो व्हाट दे डू, दे सक ब्लड. सो बेसिकली दे आर ब्लड सकर्स एंड दे आर नॉक्चर्नल. सो नाइट टाइम में वो एक्टिव होते हैं, दैट्स वाई दे आर ऑल्सो कॉल्ड एज बेड बग्स. बेड में पाए जाते हैं या बेड पे होते हैं, तो दैट्स वाई दे आर कॉल्ड एज बेड बग्स. एंड एन अडल्ट में सर्वाइव फॉर 4 to 12 मंथ्स. सो दिस वॉज जनरल अबाउट. सो यहाँ देख सकते हो आप कि यहाँ पे जो कंपाउंडाइज है वो वेल डेवलप्ड है, लेकिन ऑसिलाइज आर एब्सेंट. अबडोमिन इज वेल डेवलप्ड एंड अदर लेग्स आर वेल डेवलप्ड वाइल दे आर हैविंग आइदर शॉर्ट, वेरी शॉर्ट हेमी इलाइट्रा. यहाँ पे देख सकते हो वेरी शॉर्ट हेमी इलाइट्रा और द हेमी इलाइट्रा और द विंग्स विल टोटली एब्सेंट. सो एज दे आर ब्लड सकर्स सो दे एक्ट एज एक्टोपैरासाइट एंड दे ऑल्सो एक्ट एज अ वेक्टर फॉर नंबर ऑफ पैथोजेंस कॉजिंग डिजीजेज, डिफरेंट टाइप ऑफ डिजीजेज. सो हियर द हेटरोप सॉरी हेमिप्टेरा ऑर्डर एंड्स अप. थैंक यू फॉर वॉचिंग, हैव अ नाइस डे.